Welcome back, students. Today I have brought you the asexual reproduction for class 10th biology. In the previous lecture, we have discussed a brief introduction about the sexual and asexual reproduction and what is meant by reproduction. So here today, let us see about the asexual reproduction and its types in brief, in details. So here, asexual reproduction, as we have already seen, it is the type of reproduction in which there is no fusion of gametes. यहाँ पर fusion of gametes कुछ भी नहीं होता है. There is male and female gametes जो होता है, male and female gametes यहाँ पर होता भी नहीं है. Male and female gametes involve भी नहीं होता है. Male and female gametes यहाँ पर fusion भी नहीं होता है. So this is there is no fusion of gametes and we have already discussed some characteristics of the asexual reproduction that it is let us do somewhat revision here that it is uniparental होता है और फिर इसमें fusion of gametes नहीं होता है. फिर जाकर के less time to reproduce होता है. यहाँ पर no genetic variation, there will not be any genetic variation and no role in evolution of organisms. Evolution में भी ये कुछ भी role play नहीं करेगा और फिर जेनेटिक वेरिएशन भी नहीं होगा. लेस टाइम लगेगा रिप्रोड्यूस करने में. यूनिपेरेंटल होगा. यूनिपेरेंटल मीन्स इन्वॉल्विंग ओनली वन पेरेंट. सो दीज थिंग्स वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड इन आवर प्रीवियस क्लास एंड नाउ लेट अस सी द डिफरेंट टाइप्स ऑफ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन. सो हियर वी विल बी स्टडिंग अबाउट द डिफरेंट टाइप्स आर फीजन. After that, number one is fission, second number is budding, third one fragmentation, fourth is the regeneration, fifth one vegetative propagation, and sixth one is the tissue culture or also known as micropropagation. So these types of asexual reproduction we are going to discuss, we are going to see in this lecture. So here let us first start with the fission. So fission simply means splitting. Fission का मतलब होता है splitting. So here splitting, okay, and यहाँ पर fission जो है, fission means splitting and fission में क्या होने वाला है? The body of an organism is going to split into two or more new organisms, into two or more new daughter cells. Okay, so here splitting of the body of an organism into two or more daughter cells. यहाँ पर एक organism जो है, ये एक organism का body जो है, ये split करके ये दो new daughter, two new daughter cells यहाँ पर form करेगा, यानी कि two new offsprings will be formed. Or here more than two can also be formed in some cases. So here यहाँ पर क्या होता है, जब अगर एक से, अगर एक बॉडी से, एक पेरेंट से टू इंडिविजुअल्स अगर फॉर्म होता है, देन इट विल बी नोन एज बाइनरी फिशन. सो हियर फिशन इज ऑफ टू टाइप्स. फर्स्ट वन इज द बाइनरी फिशन. सो व्हाट इज मीन्ड बाय बाइनरी फिशन? बाइनरी फिशन मीन्स स्प्लिटिंग ऑफ द बॉडी ऑफ एन ऑर्गेनिज्म इनटू टू डॉटर सेल्स. सिर्फ अगर दो डटर सेल्स में डिवाइड हो, एक ऑर्गेनिज्म है यहाँ पर, एक ऑर्गेनिज्म से अगर सिर्फ दो डटर सेल्स, दो न्यू डटर सेल्स बनता है बाय स्प्लिटिंग करके, उसका बॉडी को स्प्लिट करके दो अगर डटर सेल्स बन रहा है, देन इट इज़ नोन एज बाइनरी फिशन. बाय द नेम इटसेल्फ बाइनरी. बाय मीन्स व्हाट? बाय मीन्स टू. सो यहाँ पर क्या होगा, एक पेरेंट बॉडी जो है वो डिवाइड करके, वो स्प्लिट करके टू न्यू डटर सेल्स फॉर्म हो जाएगा. I hope you are getting my point.
So यहाँ पर let us take one example here. It happens in the case of amoeba. Amoeba में ये होता है, Leishmania में ये होता है, Paramecium में ये होता है, etc. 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 So here, let us take one organism here, amoeba, and this is the, this question is asked in your examination, that is board exam. So describe the process of binary fission in amoeba. So here, describe the process of binary fission in amoeba, we will be seeing. So at the very first step, what will happen in amoeba? Suppose this is the body of the amoeba. Here I am drawing. This is amoeba, like a round shape just I have taken, and this one here is the nucleus of the amoeba. This is the nucleus of the amoeba. So this is the general condition. Here the amoeba will have many pseudopodia that I have not drawn here. So first condition, at the first step, what will happen? This there will be constriction on the nucleus. The nucleus here will get constricted from this upper end and the lower end due to its natural process. Okay, when the amoeba becomes mature and is ready for reproduction, for undergoing reproduction, it undergoes some constriction. इसको ऊपर से नीचे से constriction मिलता है. Constriction के कारण से ये amoeba जो है it becomes like this. This is amoeba. So due to constriction, this nucleus undergoes constriction like this. Nucleus जो है ऐसे करके elongate हो जाएगा. So the first step here, what is the first step here? The first step here is constriction of nucleus. Constriction of nucleus. So nucleus constrict होकर के दोनों तरफ से ऊपर से नीचे से ये constrict होकर के elongate हो जाएगा. This is the first step. After this, what will happen? ओके, नाउ दिस साइटोप्लाज्म, यहाँ पर जो साइटोप्लाज्म है, ये न्यूक्लियस हमारा ऐसे करके बन चुका है, न्यूक्लियस इज हियर लाइक दिस. नाउ साइटोप्लाज्म जो है, साइटोप्लाज्म क्या करेगा? द साइटोप्लाज्म विल ऑल्सो अंडरगो कंस्ट्रिक्शन. यहाँ पर साइटोप्लाज्म जो है ये भी ऐसे कर कंस्ट्रिक्शन यहाँ पर होगा, और कंस्ट्रिक्शन होने के कारण से यहाँ पर एक ग्रूव टाइप बन जाएगा, ग्रूव लाइफ स्ट्रक्चर विल बी फॉर्म. सो दिस इज वॉट, दिस इज ग्रूव, GROOVE, ग्रूव, एंड दिस ओकर्स ड्यू टू कंस्ट्रिक्शन. Constriction of cytoplasm. So this is the second step, that is constriction of cytoplasm. After this again, ये यहाँ पर constricted nucleus जो है, ये इस पर ज़्यादा से ज़्यादा और भी constriction मिलने के कारण से ये क्या होगा, ये elongate होते जाएगा, और फिर यहाँ पर ये nucleus जो है, it will get divided into two parts. तो nucleus यहाँ पर दो parts में divide हो जाएगा. So let this be our amoeba, and now nucleus constriction इसको ज़्यादा मिलने से one part of the nucleus is divided into two parts. One part of the nucleus remains here in this side, another part goes there in that side. So this is third step, that is known as karyokinesis. So what do you mean by karyokinesis? Karyo word derived from the word karyon. Karyon से derived किया गया है. Karyon means nucleus and kinesis means division. That is nucleus division. Division of the nucleus is known as karyokinesis. After this, what will happen? Fourth step will take place and the cytoplasm will also get divided. यहाँ पर और भी ज़्यादा ये ग्रुप जो है, ये और भी इसको constriction मिलने के कारण से ये क्या होगा? This amoeba will get divided into two daughter cells. Amoeba जो है, ये दो daughter cells में ऐसे divide हो जाएगा. And this step, this process is known as cytokinesis. This is known as cytokinesis. Cyto means cell body, kinesis means division. So here, division of the nucleus, division of nucleus takes place. Okay. So this binary fission टैक्स प्लेस, ये कब होता है? इट टैक्स प्लेस अंदर फेवरेबल इन्वायरमेंटल कंडीशंस. ओके, दिस आर द इम्पोर्टेंट पॉइंट्स. फेवरेबल इन्वायरमेंटल कंडीशंस दैट यू मस्ट कीप इन योर माइंड. फेवरेबल इन्वायरमेंटल कंडीशंस में ये होता है.
जब इन्वायरमेंटल कंडीशन फेवरेबल होता है फॉर द ग्रोथ ऑफ द अमीबा फॉर द रिप्रोडक्शन ऑफ द अमीबा तब जाकर के ये होता है. मीन्स दैट व्हेन देयर इज इनफ फूड इनफ वाटर मिनरल्स अवेलेबल फॉर द अमीबा देन ये चीज होता है, ये बाइनरी फिशन होता है. एंड यहाँ पर फेवरेबल इन्वायरमेंटल कंडीशन होने के कारण से द न्यू अमीबा यहाँ पर जो डटर सेल्स प्रोड्यूस हुआ है दे हैव हायर चांसेस ऑफ सर्वाइवल. ठीक है, दे विल हैव हायर चांसेस ऑफ सर्वाइवल इन द इन्वायरमेंट क्योंकि ये लोग फेवरेबल इन्वायरमेंटल कंडीशन में रिप्रोड्यूस हो रहा है तो जाहिर सी बात है यहाँ पर बहुत ज़्यादा चांसेस होगा सर्वाइव करने का. नेक्स्ट वन, व्हेन द इन्वायरमेंटल कंडीशंस आर नॉट फेवरेबल, अगर इन्वायरमेंटल कंडीशन फेवरेबल ना हो, अगर इन्वायरमेंट में फॉर एग्जाम्पल से कुछ ऐसा कंडीशन आ जाए विच कैन कॉज विच कैन लीड टू द डेथ ऑफ द अमीबा तब क्या होता है. ड्यूरिंग अनफेवरेबल इन्वायरमेंटल कंडीशंस अमीबा अंडरगोस अनदर टाइप ऑफ फिशन दैट इज नोन एज द मल्टीपल फिशन. सो अमीबा अंडरगोस मल्टीपल फिशन ड्यूरिंग अनफेवरेबल इन्वायरमेंटल कंडीशंस. सो व्हाट इज मीन बाय मल्टीपल फिशन? मल्टीपल फिशन मीन्स स्प्लिटिंग द बॉडी ऑफ एन इंडिविजुअल, स्प्लिटिंग ऑफ द बॉडी ऑफ एन इंडिविजुअल इंटू मोर देन कितना पार्ट्स में, मोर देन टू डटर सेल्स इंटू मोर देन टू डटर सेल्स, दो से ज़्यादा डटर सेल में स्प्लिट जो करता है उस प्रोसेस को बोलते हैं मल्टीपल फिशन, दो से ज़्यादा बॉडी पार्ट्स में स्प्लिट करना. सो हियर ये कब होता है, इट टेक्स प्लेस ड्यूरिंग अनफेवरेबल इन्वायरमेंटल कंडीशंस जब होता है तब ये प्रोसेस तब ये चीज होता है. एंड इसीलिए यहाँ पर अनफेवरेबल इन्वायरमेंटल कंडीशंस में रिप्रोड्यूस होने के कारण से यहाँ पर जो ऑफस्प्रिंग्स बनेगा जो न्यू इंडिविजुअल्स प्रोड्यूस होगा दे विल हैव लोअर चांसेस ऑफ सर्वाइवल इन द इन्वायरमेंट. लोअर चांसेस ऑफ सर्वाइवल दैट इज लेस सर्वाइवल रेट. ओके, सो इसका प्रोसेस ये कैसे होता है, सपोज दिस इज द बॉडी ऑफ एन अमीबा, मैं ऐसे राउंड बना देता हूँ एंड हियर इनसाइड इट इज द न्यूक्लियस ऑफ द अमीबा. नाउ व्हेन द इन्वायरमेंटल कंडीशंस आर अनफेवरेबल दिस अमीबा डेवलप्स ए वेरी हार्ड प्रोटीन कोट अबव इट्स सेल वॉल. इसका जो यहाँ पर ये सेल वॉल है प्लाज्मा मेम्ब्रेन है इसके ऊपर में क्या करेगा, ये एक बहुत हार्ड टफ कवरिंग मेड अप ऑफ प्रोटीन बनाता है. यहाँ पर ये ऐसे हार्ड टफ कवरिंग नॉन एज प्रोटीन का बनाएगा. दिस हार्ड टफ कवरिंग इज नॉन एज सिस्ट, इसको हम लोग सिस्ट बोलते हैं. एंड दिस प्रोसेस इज नॉन एज इंसिस्टिस, इस प्रोसेस को हम लोग इंसिस्टिस बोलते हैं. ओके, अब यहाँ से क्या होगा, अंदर दिस सिस्ट, ये सिस्ट के अंदर में ही विद इन दिस सिस्ट दिस न्यूक्लियस विल अंडरगो मेनी डिविजन्स. यह न्यूक्लियस जो है ये बहुत सारा डिविजन्स करेगा मतलब कि बहुत बार बार ये डिवाइड करेगा. सो दिस इज द प्लाज्मा मेम्ब्रेन एंड दिस वन ब्लैक वन इज द सिस्ट और इसके अंदर में यहाँ पर ये जो न्यूक्लियस था ये बहुत सारा ऐसे करके फ्रेगमेंट्स में डिवाइड होने के कारण से क्या होगा, नाउ एक फ्रेगमेंट यहाँ पर हेयर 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 यहाँ पर ऐसे बहुत सारे फ्रेगमेंट्स न्यूक्लियस जो है डिवाइड करके बहुत सारे फ्रेगमेंट्स में बन गया है. एंड नाउ व्हाट विल हैपन आफ्टर ये न्यूक्लियस डिवाइड हो जाएगा तब उसके बाद क्या होता है, ओके नाउ दिस आर द न्यूक्लियस, ये सब न्यूक्लियस है, पहले तो न्यूक्लियस डिवाइड हुआ था अब ये सब न्यूक्लियस है यहाँ पर डिवाइड होकर के न्यूक्लियस का फ्रेगमेंट्स है. नाउ यहाँ पर जो साइटोप्लाज्म है ना, साइटोप्लाज्म विल ऑल्सो गेट डिवाइडेड इंटू ईच ऑफ दिस फ्रेगमेंट्स ऑफ द न्यूक्लियस. ये जितना भी न्यूक्लियस है न्यूक्लियस का सारे फ्रेगमेंट्स में साइटोप्लाज्म जो है डिवाइड होकर के थोड़ा थोड़ा डिवाइड हो जाएगा ऐसे करके लाइक दिस हियर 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 अनादर हियर इज अनादर वन एंड हियर इज अनादर वन. सो नाउ यू कैन सी दैट मेनी अमीबा हैव बीन फॉर्म. यहाँ पर जो ये सब डिवाइड होकर के साइटोप्लाज्म डिवाइड होकर के यहाँ पर जो फॉर्म हुआ है दिस आर द डटर सेल्स ऑफ द अमीबा. एंड यू कैन सी यहाँ पर दो से ज़्यादा डटर सेल्स है, देयर आर मेनी डटर सेल्स.
एंड व्हेन द इन्वायरमेंटल कंडीशंस आर फेवरेबल, जब इन्वायरमेंटल कंडीशन फिर से फेवरेबल हो जाएगा तब ये सिस्ट जो है क्या होगा, इसका बाहर का जो आउटर प्रोटीन कवरिंग था सिस्ट, दिस प्रोटीन कवरिंग ओके मेड अप ऑफ प्रोटीन विल रप्चर, यहाँ पर प्रोटीन कवरिंग रप्चर हो जाएगा एंड द डटर सेल्स, डटर सेल्स यहाँ पर जो है दिस डटर सेल्स विल बी रिलीज्ड आउटसाइड, ये सब जो है बाहर रिलीज होने लगेगा। ये कब होगा, जब इन्वायरमेंटल कंडीशंस जो है वो फिर से ठीक ठाक हो जाए, नॉर्मल हो जाए तब। सो हियर वन क्वेश्चन कैन बी आस्क, दैट इज राइट द डिफरेंसेस बिटवीन बाइनरी फिशन एंड मल्टीपल फिशन। सो यू विल फाइंड हियर थ्री पॉइंट्स, एट लीस्ट थ्री पॉइंट्स मिलेगा यहाँ पर, दिस थ्री पॉइंट्स आर वेरी इजी टू फाइंड आउट फ्रॉम हियर। ओके सो नेक्स्ट लेट अस सी द सेकेंड टाइप, दैट इज द बडिंग, बडिंग ओके बडिंग को देख लेते हैं यहाँ पर। एंड हियर बडिंग में क्या होता है, बडिंग ऑकर्स इन यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म ऑल्सो एंड इन सम मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स ऑल्सो, यूनिसेलुलर में भी होता है, मल्टीसेलुलर में भी होता है। तो यहाँ पर यूनिसेलुलर में एक ऐसा ऑर्गेनिज्म कौन सा है अगर पूछे तो इट इज द यीस्ट, फंजाई यीस्ट, एंड मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म इट इज द हाइड्रा, हाइड्रा में ये होता है ओके ठीक है। सो हियर इन यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म यीस्ट एंड इन मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म हाइड्रा दिस बडिंग टेक्स प्लेस, यहाँ पर क्या होता है बडिंग के दौरान, सपोज फॉर एग्जांपल इन यीस्ट आई एम टेलिंग एंड इन द नेक्स्ट लेक्चर आई विल बी डिस्कसिंग अबाउट द हाइड्रा, यहाँ पर यीस्ट के बारे में डिस्कस करते हैं। सपोज दिस इज द बॉडी ऑफ द यीस्ट, यीस्ट इज एन यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, यहाँ पर क्या होगा ये सेल जो है, सेल में से यहाँ पर एक थोड़ा सा सेल बॉडी जो है इट विल प्रोट्रूड आउट, ए स्मॉल पोर्शन ऑफ द सेल बॉडी विल प्रोट्रूड आउट, प्रोट्रूड आउट मतलब यहाँ बॉडी से कुछ यहाँ पर स्ट्रक्चर डेवलप करेगा, ये स्ट्रक्चर जो है इट हैज़ द कैपेबिलिटी ऑफ गिविंग अराइज टू अनदर न्यू यीस्ट। इसका क्या है, यहाँ से ये जो स्ट्रक्चर डेवलप किया है ये स्ट्रक्चर से एक नया दूसरा डटर सेल, एक नया दूसरा यीस्ट डेवलप कर सकता है एंड इसको हम लोग क्या बोलते हैं, दिस स्ट्रक्चर इज नोन एज बर्ड, इसको हम लोग बर्ड बोलते हैं। नाउ दिस बर्ड विल अंडरगो डेवलपमेंट, ये डेवलप करेगा, ग्रोथ करेगा एंड सो इट विल इंक्रीज एंड इंक्रीज इट्स साइज, ये अपना साइज जो है इंक्रीज करते जाएगा करते जाएगा। सो एज यू कैन सी हियर, जब ये फुल्ली मैच्योर हो जाता है, When it gets fully mature, that is, ये ऐसा कुछ अगर हो जाए, ये बहुत बड़ा साइज का ऐसे बन गया जाता है, तब यहाँ पर जो न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस दिस वन न्यूक्लियस, ये न्यूक्लियस जो है दो पार्ट्स में डिवाइड होकर के यहाँ पर एक पार्ट जो है यहाँ पर पेरेंट सेल में रह जाएगा और यहाँ पर दूसरा पार्ट जो है ये बर्ड में चले जाएगा। नाउ वेन दिस बर्ड हैज़ ऑब्टेन द न्यूक्लियस, जब बर्ड को न्यूक्लियस भी मिल जाएगा एंड दैट मीन्स न्यूक्लियस मिलने के बाद इट हैज़ फुल्ली डेवलप, फुल्ली मैच्योर हो गया है, ये डेवलप हो गया है, तब यहाँ से पॉइंट ऑफ अटैचमेंट जो है पेरेंट सेल से पॉइंट ऑफ अटैचमेंट जो था वहाँ से ये क्या हो जाएगा डिटैच हो जाएगा, इट विल गेट डिटैच एट द पॉइंट ऑफ अटैचमेंट फ्रॉम द पेरेंट बॉडी, और यहाँ पर डिटैच होने के बाद ये यहाँ पर पेरेंट सेल जो है ऐसे रहेगा, यहाँ पर डटर सेल जो है ऐसे रहेगा। सो दिस इज द पेरेंट सेल एंड दिस वन इज द डटर सेल। नाउ हियर यू कैन सी वन न्यू डटर सेल, दैट इज वन न्यू यीस्ट हैव बीन फॉर्म्ड हियर। So this is budding and here it's very much easy to understand. Budding hai ye. Hydra mein kaise budding hota hai, that we will discuss in our next lecture. So wait patiently my dear students and give it a hit a like to the video if you have really enjoyed it and share with your friends and subscribe to the channel. So let us meet in the next lecture. Thank you everyone.